सब्सक्राइब कीजिए सुपर बाइकर मोइन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए नोटिफिकेशन के लिए। सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज सभी को अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते भाई लोग, कैसे हो? तो कुछ दिन आगे अपना बाइक को सर्विस सेंटर देके आया था, तो आप लोग देखे ही थे। और अभी भी मैं नहीं लेके आया क्योंकि उसका काम अभी तक हुआ नहीं। तो सोचे आज टाइम है और चलो जाते हैं सर्विस सेंटर। वो है तोपसिया में, कावासाकी का सर्विस सेंटर है। तो अभी प्रियो और सायन अपना z900 और एक्सटर्नल लेके सर्विस सेंटर में ही बैठा हुआ है। तो मुझे कॉल किया, भाई आजा। तो अभी मैं जाता हूँ, अपना बाइक को भी देख लेंगे और क्या हुआ नहीं हुआ पता कर लेंगे, कब देगा वो भी देख लेंगे। कि चलते हैं और भी बहुत सारा दोस्त आएगा, उसका बाद काम हो जाएगा तो मस्ती करेंगे। उसका बाद थ्रॉटल जाने का बाद है, अगर जाए तो आपको दिखाएंगे। फिर से एक बार बाइक पे और सभी को अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते भाई लोग, कैसे हो? सायन कॉल किया और बताया चलो, तो जो भी बाइक से आएगा आपको दिखाएंगे और वहाँ से जाएंगे थोड़ा वर्कशॉप। और मेरा जो सुपर बाइक है वो भी अभी सर्विस सेंटर में ही है, तो उसको भी देख लेंगे क्या हुआ है नहीं हुआ है, कब देगा। तो हम लोग सर्विस सेंटर में आए थे और इधर से निकल रहे, अभी इधर से जाएंगे थ्रॉटल। सायन और प्रियो और मैं और एक दोस्त आएगा, सब मिल के जाएंगे थ्रॉटल। फ्रेंड्स 2-3 साल आगे ना मेरा पास था सुपर बाइक, और ना ऐसा कोई बात था जो मैं सुपर बाइक खरीदूँ। और जो है मैं कभी सोचा भी नहीं है जो मैं एक सुपर बाइक खरीदूँगा। और एक बात है जो मैं बाइक का साथ जुड़ा हुआ हूँ आज 20 साल से, भी दिमाग में नहीं आया ऐसा कुछ जो कभी सुपर बाइक खरीदूँगा। आगे मैं सुपर बाइक देखने के लिए z900 या NS2 में जाता था। अभी फ़िलहाल मेरा पास भी एक छोटा सा सुपर बाइक है z800। तो ऊपर वाला से मैं लाख लाख शुक्रिया करना चाहता हूँ। सुपर बाइक देखेगा तो भौंकना चालू। तो ये एक नॉर्मल बाइक, इसमें भाई क्या भौंकना, जा अमीर आदमी के ऊपर भौंक। तो अभी शाम होने वाला है, क्वालिटी थोड़ा डिस्टर्ब करेगा, तो और कुछ देरी में ही मैं वीडियो एंड कर दूंगा। उड़ के जाएगा। तो आगे हम लोग थ्रॉटल। शाम है, धुआं म्यूजिक हो रहा है और चाय पानी पियेंगे
उसके बाद इधर से निकलेंगे। आज खाली घूमना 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 चारों तरफ। चाय वाय पीते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो इधर ही एंड करेंगे और हम निकल जाएंगे। और भाई लोग अभी रहेगा इधर, तो मुझे अभी जाना है और भी काम है। तो लास्ट बात, आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक कर देना। और चलिए रखते हैं। अल्लाह हाफिज़।